ये जो डोर ओपन और पेपर जैम इस तरह का आप लोग प्रॉब्लम फेस कर रही है तो चिंता मत कीजिए, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। ये जो टोनर है, टोनर को हम एक बार रिफिक्स करके लगाते हैं और चेक करते हैं दोबारा क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो देखिए ये जो कार्टिज है, कार्टिज हम बाहर निकाल दिया, फिर दोबारा इसमें इंस्टॉल कर दिया। आप चेक करेंगे तो देखिए जब भी ये इंस्टॉल कंप्लीट हो गया और साथ ही साथ इस साइड में बहुत सारा नॉइज़ आ रहा है। ये देखिए इतना सारा नॉइज़ आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि अंदर कुछ डैमेज हो रहा है गियर बॉक्स में। एक्चुअली ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है और क्यों प्रॉब्लम होते हैं, वो सारी यूनिक टेक्निक इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। और वीडियो बहुत यूनिक हो रहा है तो स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए बिना स्किप किए। तो देखिए ये जो साउंड आ रहा है, ये साउंड क्यों आ रहा है। एक्चुअली ये जो लेज़र प्रिंटर है ये बहुत दिन चलता है और एंड ऑफ कभी इसका जो लाइफ है, लाइफ ख़त्म होने के बाद ये इसका जो गियर है, कुछ गियर ख़राब हो जाता है और उसका जो एलिमेंट है वो भी ख़राब हो सकते हैं। इसके कारण ये जो इशू आ सकते हैं। और जब भी ये गियर बॉक्स में कोई तरह का प्रॉब्लम आएगा तो इस तरह का साउंड भी आ जाएगा और साथ ही साथ क्या होगा, पेपर जैम हो जाएगा, बीच में पेपर जाके रुक जाएगा और प्रिंट नहीं होगा और दिखाएगा डोर ओपन, पेज जैम, इस तरह का कई सारे इशू शो हो सकते हैं और प्रिंट नहीं हो सकते। तो दोस्तों आप लोग इस तरह का इशू फेस कर रही है तो चिंता मत कीजिए, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। हम स्टेप बाय स्टेप पूरा दिखाएंगे ये जो इशू है और इशू को कैसे रिजॉल्व करना है, वो यूनिक टेक्निक इस वीडियो में हम दिखाएंगे। आप लोग प्रिंटर खोलना जानते हैं तो हम डिटेल्स में नहीं जाएंगे, जस्ट आप देख लीजिए कि पीछे जो स्क्रू रहता है, तीनों स्क्रू हम निकाल देंगे और साइड में जो ऑप्शन है इसको, ये वाला पार्ट को हम हटा देंगे। तो इसको हटाने के लिए पहले ये पीछे का ये जो कवर है मेटल का, इस मेटल कवर को इस तरह खोलना है। ये देखिए ये तीनों स्क्रू हटा दिया, फिर इस साइड का जो पार्ट है, इस पार्ट को हम इस तरह अनलॉक करके इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए बहुत ही इजी है, लेकिन थोड़ा केयरफुली करना है क्योंकि इधर कई सारे लॉक रहते हैं। अगर जो ज़बरदस्ती करेंगे तो ये जो लॉक है, लॉक टूट सकता है और टूट गया तो ख़राब भी हो सकते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो पार्ट है ये प्रिंटर का राइट साइड है और इधर जो लॉजिक बोर्ड है, ये वाला जो पूरा बोर्ड देख पा रहे हैं, एक्चुअली इस बोर्ड को लॉजिक बोर्ड कहते हैं। और ये लॉजिक बोर्ड के ठीक नीचे ही जो गियर बॉक्स होते हैं उधर ही प्रॉब्लम है। हो सकता है कि कोई गियर में प्रॉब्लम हो सकता है कि इसका जो मोटर है, मोटर में प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो कुछ भी हो सकते हैं। तो एक्चुअली क्या है हम खोलने के बाद ही हमको मालूम पड़ेगा और जो हम बोल सकते हैं कि ये जो इशू आ रहा है, इशू मेनली गियर बॉक्स से ही आ रहा है क्योंकि ये गियर बॉक्स एट ए टाइम ख़राब हो जाते हैं। कुछ दांत जो है वो ख़राब हो जाते हैं और एक के साथ एक दांत मैच नहीं करते और तब जाके इस तरह का फॉल्स घूमने का साउंड आते हैं और ये नॉइज़ आने के कारण प्रिंटर में कई सारी दिक्कत भी आ जाते हैं। तो ये कॉमन इशू है और इसको ठीक करने के लिए पहले आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा गियर, ये कौन से पार्ट इसमें ख़राब हो चुका है, वो पार्ट को पहले आइडेंटिफाई करना है और उसके बाद वो चीज़ को रिपेयर हो या रिप्लेसमेंट हो वो करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, पहले ये जो लॉजिक बोर्ड है, लॉजिक बोर्ड को हम इस तरह निकाल देंगे और इसमें कई सारे स्क्रू जुड़े रहते हैं, तो स्क्रू को सही ढंग से हम खोल देंगे। और खोलते वक्त इधर देखिए कई सारे केबल भी है, स्कैनर केबल है और मेन स्कैनर है, पावर डिस्प्ले का केबल है। इसलिए इस लॉजिक बोर्ड को सही ढंग से और भी केयरफुली खोलना होगा, नहीं तो डैमेज हो सकते हैं। तो देखिए ये लॉजिक बोर्ड है, इस लॉजिक बोर्ड को हम साइड में रख देते हैं। अब बारी है गियर बॉक्स का जो पार्ट है उस पार्ट को निकालना। तो उसको निकालने के लिए ये देखिए कई सारे स्क्रू है, उस स्क्रू को एक एक करके हम इधर से खोल देंगे और फिर जाके हमें
गियर बॉक्स मिल जाएगा। ये जो गियर बॉक्स है एक्चुअली गियर बॉक्स का मोटर छोड़ के बाकी हर एक पार्ट प्लास्टिक का होता है, जो बहुत हार्डी भी होता है और बहुत दिन चलता भी है। फिर भी ये जो प्रिंटर है ये सालों साल चलने के बाद कभी ना कभी तो ख़राब होना ही है। तो ये देखिए कई हो सकता है 1-2 गियर ख़राब हो गया या कई सारे गियर ख़राब हो सकते हैं, तो खोलने के बाद ही मालूम पड़ेगा। तो देखेंगे और उसको आइडेंटिफाई करने के बाद हम वो पार्ट चेंज कर देंगे। एक्चुअली ये रिपेयर करना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए जितना प्रॉब्लम रिपेयर करना है उसे आसानी से हम उसको चेंज कर सकते हैं। ये ज़्यादा प्राइस नहीं है, फिर भी हम क्या करेंगे पहले आइडेंटिफाई करेंगे और उस पार्ट को रिप्लेस कर देंगे। ये जो मॉडल है HP LaserJet M1005 MFP प्रिंटर है और ये जो प्रिंटर है प्रिंटर सालों साल चलता है बिना कोई दिक्कत किए बगैर। और आप लोग इस तरह का इशू फेस कर रही है तो चिंता मत कीजिए, वीडियो को मत स्किप कीजिए, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। आप लोग चाहे तो ऊपर का पूरा पार्ट खोल सकते हैं, लेकिन खोलने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो स्कैनर पार्ट है खोलने का ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो काम है ये सिर्फ एक साइड में ही है। तो सिर्फ इस पार्ट को खोल के ही आप लोग अपना काम कर सकते हैं। तो ये देखिए ये जो मेटल पार्ट है इसको हम इस तरह साइड में रख देंगे। अब देखिए ये जो पेनियम है ये पेनियम बहुत ही सेंसिटिव है और आप लोगों को कौन सा पेनियम कहाँ है वो सही ढंग से देखना है। देखिए ये मोटर पेनियम है जो हम दिखा रहे हैं एरो करके, ये बहुत ही छोटा है इसलिए हम आपको थोड़ा जूम आउट करके दिखाएंगे। ये मोटर के साथ मेन जो मोटर है ये मोटर के साथ जुड़े रहते हैं और ये भी एक पेनियम है। ये 2 पेनियम थोड़ा डैमेज हो चुका है इसलिए हम इसको चेंज कर देंगे, नया ये इस तरह का देखने में होगा। ये देखिए इसमें जो मोटर पेनियम है वो पेनियम कितना ख़राब हो चुका है, इसका हालत थोड़ा ख़राब है। इसलिए हम क्या करेंगे इस पूरा मोटर विथ पेनियम को हम चेंज कर देंगे, क्योंकि एक साथ मोटर और पेनियम मिल जाता है। अगर आप लोग चाहे सिर्फ पेनियम को चेंज करना है आपको तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप लोगों को पास एक इसका रिमूवेबल टूल किट्स होना ज़रूरी है। आप खुलेआम हाथ से ये चीज़ नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। इसलिए आम मार्केट पे ये मोटर विथ पेनियम अवेलेबल है और ये ज़्यादा प्राइस नहीं है, तो एक साथ आप चेंज कर देंगे तो अच्छा रहेगा। हम क्या करेंगे पूरा मोटर हम इधर चेंज कर देंगे और साथ ही साथ ये जो हम दिखा रहे कि जो इधर हम काम कर रहे ये पेनियम भी थोड़ा ख़राब हो चुका है। ये पेज को अंदर खींचता है और प्रिंट आउट होता है, तो ये पेनियम भी थोड़ा ख़राब हो चुका है, इसलिए मोटर पेनियम के साथ हम ये पेनियम भी चेंज कर देंगे। तो दोस्तों ये देखिए इधर हम दिखाते इस तरह आप लोगों को खोल देना है और दोबारा इस तरह ये छोटा सा एक लॉक रहते और बाकी सारे हम मोटर को और पेनियम को हम चेक करके एक बार देखेंगे। और आप देखिए ये मोटर जो पेनियम है हम चेंज कर दिया और वो वीडियो नहीं दिखाया इसलिए कि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो देखिए प्रिंट भी सही हो रहा है और कोई साउंड भी नहीं है। तो दोस्तों जो प्रॉब्लम था मोटर पेनियम और ये PHP का पेनियम में था, तो उम्मीद करते ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज इतना ही। जय हिंद, नमस्कार।